अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, जैसा कि आपको पता है कि मैं हर हफ्ते अपनी कॉलोनी की प्रोग्रेस आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। तो चलें, इस वीक में आपको अपनी प्रोग्रेस शो करता हूं। माशाल्लाह कॉलोनी का जो टेम्परेचर है ना, वो बिल्कुल ओके है, क्योंकि ना मैंने अंदर से भी इसको प्लास्टिक लगा दिया है ताकि अंदर हवा ना आए। और उसके बाद ये देखें आप, बाहर से तो वैसे मैंने इसको कवर किया हुआ है प्लास्टिक लगाकर कॉलोनी को, क्योंकि ये दिसंबर का एंड जा रहा है और पाकिस्तान में बताया गया है कि 25 दिसंबर से रिकॉर्ड याफ्ता सर्दी पड़ेगी। तो व्यूवर, जैसे कि हमें सर्दी लगती है वैसे ये भी जानदार चीज़ है, इनको भी सर्दी लगती है। और फिर व्यूवर एक और बात है, जिस तरह के अब आप देख रहे हो सामने कि मटकी के अंदर ये अंडे जब निकालते हैं तो मटकी सर्दी की वजह से ठंडी हो जाती है, जिसकी वजह से इनके दोनों से बच्चे होते हैं वो डेड इन शेल हो जाते हैं। अक्सर जिन भाइयों ने भी ये लव बर्ड या कोई भी पेट रखा हुआ है और उन्होंने मटके लगा रखी है, तो इस बार उनको यही इशू का सामना करना पड़ा होगा कि भाईजान मेरे ना जितने भी चिक्स है वो डेड इन सेल हो गए हैं, ये अंडे ख़राब हो गए हैं, ये मादी है ना अंडों पे से उठ गई हैं। उसकी सिर्फ यही वजह है कि मटकी ठंडी हो जाने की वजह से ना अंदर बर्ड नहीं जाता, क्योंकि उसको भी सर्दी फील होती है, तो इसलिए वो बाहर निकल आता है और अंडे ख़राब हो जाते हैं। अंडे को सही तरीके से वो वार्म अप नहीं कर सकते। तो व्यूअर्स, मैंने कुछ चेंजिंग की है अपनी कॉलोनी के अंदर इस इशू से दूर होने के लिए। मैंने बॉक्स दिए हैं इनको, एक छोटा बॉक्स ये रखा हुआ, ठीक है। उसके बाद ये वाला न्यू बॉक्स लगाया मैंने, कल ही मैंने इसके अंदर इंस्टॉल किया बॉक्स। और उसके बाद वो वाला बॉक्स जो यहाँ पे लगा हुआ था उसको ऊपर लगा दिया। व्यूअर्स, वो जो सामने आप जोड़ा देख रहे हो ना लुटीनों का, उसने इस मटकी के अंदर अंडे निकाले हुए थे और 3 अंडे निकाले थे, जिसमें से एक बच्चा निकाला और वो भी मुझे मरा हुआ मटकी से मिला। उसके बाद 2 अंडे जो से इसके अंदर थे, बकया जो 2 अंडे बचे थे, वो 2 अंडे में बच्चे दोनों के दोनों डेड इन शेल हो गए। तो मैंने फिर इस मटकी के ऊपर ही करके ना बॉक्स लगा दिया है, ताकि ना ये आराम से अपने बच्चों को अंडों को सेक सके। और चलो व्यूअर्स, मैं दिखाता हूँ आपको माशाल्लाह क्या प्रोग्रेस रही है इस वीक की। तो चलिए चलते हैं हम इस मटकी से चलते हैं। इस मटकी के अंदर व्यूअर्स म्यूल यानी कि मेरी लुटीनों का नर है और फिशर की फीमेल है, ये लगी हुई है, जिसकी वजह से इसमें ना म्यूल बच्चे पैदा हुए हैं, निकले अंडे से। तो वो देख लेते हैं कि म्यूल बच्चों की क्या कंडीशन है। आइए व्यूअर्स, आप भी देख लें। माशाल्लाह म्यूल्स बच्चे ठीक है, मौसम के लिहाज से ठीक है। और ये देखो बिल्कुल इन्होंने ना नेस्टिंग की हुई है। और फिर व्यूअर्स, मैंने ये शापर प्लास्टिक इसके पीछे दीवार की साइड से लगा दिया, जिसकी वजह से मटकी ठंडी नहीं है और हवा नहीं आती। उसके बाद व्यूअर्स, ये वही मटकी है, इसके अंदर 6 अंडे थे, जिसमें से 2 अंडे उठा लिए हैं मैंने, ताकि ये सही तरीके से इनको हैच कर सके। अब अंडे बच रहे होंगे 4। व्यूअर्स माजरत, ये ना नज़र नहीं आएंगे क्योंकि ना रोशनी नहीं है इस साइड पे। मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों को दिखाने की। नज़र आ रहे हैं ना व्यूअर्स, 4 अंडे हैं, 4 अंडे हल्के हल्के नज़र आ रहे हैं, ठीक है व्यूअर्स। ये इनका सेकंड वीक है, इंशाल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसके अंदर कोई ना कोई प्रोग्रेस होगी। और व्यूअर्स, ये मैंने अभी इंस्टॉल ही किया है, इसके अंदर लुटीनों का पेयर अभी आना जाने लगा है, तो अभी इसकी कोई प्रोग्रेस नहीं है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक तक ये भी देखेंगे। और उसके बाद ये मटकी अब वैसी खाली हो गई है, इसके अंदर जो से अंडे थे वो मैंने निकाल दिए हैं, और क्योंकि वो ज़ाया हो गए हैं। और व्यूवर्स, ये भी मैंने न्यू इंस्टॉल किया है। और लेकिन ये है ना जो सा व्यूवर्स, इसके अंदर मैंने ना इसके अंदर पोस्टर पेयर समझ लो, फिशर ने अंडे निकाले थे, ठीक है ना, लेकिन सारे अनफर्टाइल अंडे थे। वो अनफर्टाइल अंडे उठाकर मैंने 2 फिशर के फर्टाइल अंडे रखे हुए थे, तो वो देख लेते हैं कैसी कंडीशन में पड़े हैं, हैचिंग कर रहे हैं। इसके लिए अगर दोनों खोल के लिए भी हमें थोड़ी सी मुश्किलात का सामना होगा कि हमें नज़र आ जाए। ये देखें व्यूअर, इसके अंदर ये 2 अंडे पड़े हुए हैं। तो देखें व्यूअर, माशाल्लाह बस ये थी मेरी आज की प्रोग्रेस। कॉकटेल
इसको तकरीबन ये आज 14 दिन हो गए हैं, 2 हफ्ते हो गए हैं इस कॉलोनी में छोड़े हुए। तो लव बर्ड इनको कोई बॉक्स ही नहीं देता। लव बर्ड अगर कोई बॉक्स देगा तो फिर ये कोई ना कोई अपनी प्रोग्रेस जारी करेंगे ना। लव बर्ड पता नहीं क्यों इनको प्रोग्रेस नहीं देता, बॉक्स नहीं देता। वैसे लव बर्ड सब्र का मुजाहरा करना पड़ता है। लव बर्ड की कॉलोनी लगाई है, फर्स्ट ईयर है, स्टार्टिंग है, काम सीख रहे हैं, तो अल्लाह खैर करेगा। लेकिन ये है कि टाइम देना पड़ेगा। अगर मैं कहूँ ना कि आज ही कामयाबी मिल जाए तो बहुत मुश्किल है। मैं भी न्यू फैंसियर हूँ, सीख रहा हूँ अभी। चलो इंशाल्लाह। तो व्यूअर्स आज की यही वीडियो थी। सिर्फ इस मटकी के अंदर 4 अंडे हैं, आप ऐसे ही समझ लें, बाकी कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट वीक देखते हैं फिर क्या प्रोग्रेस है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।